हर हर महादेव दोस्तों, राधे राधे दोस्तों। इस महाशिवरात्रि के पर्व पर हमें सिर्फ शिव जी की उपासना या पाठ या पूजा नहीं करनी है, हमें भगवान राम को भी याद करना है, क्योंकि भगवान राम शिव जी भगवान के आराध्य है, आराध्य है, और राम जी के आराध्य तो है शिव जी, ऐसे ही कृष्ण के आराध्य शिव जी के, और शिव जी के आराध्य तो है कृष्ण या नारायण के रूप, तो एक दूसरे के आराध्य है, और जो तपस्या करते हैं तो एक दूसरे के ये ही करते हैं, यानी कि शिव जी के पास तपस्या पर बैठेंगे तो नारायण को ध्यान करेंगे, ठीक है, और राम भगवान तपस्या पर बैठेंगे तो वो शिव जी का भी ध्यान करेंगे। तो दोस्तों ये तो ये बात उस अपने देते हैं, आपको बताइए कि जब लंका में युद्ध के लिए जा रहे थे राम भगवान, तो बीच में बहुत बड़ा समुद्र था, तो जब राम सेतु बना रहा था, राम सेतु को ये सबसे पहले शिवलिंग की स्थापना की थी, फिर उसकी बहुत ही विधिवत तरीके से पूजा अर्चना की थी शिवलिंग की, उसके बाद भजन भी बना था, दुनिया चल न श्री राम के बिना, राम जी चल न हनुमान के बिना, दुनिया चल न श्री राम के बिना, राम जी चल न हनुमान के बिना, जब से मैंने रामायण पढ़ी है एक बात भी मैंने समझ ली है, जब से तुमने रामायण पढ़ ली है एक बात तुम मेरी समझ लो। वो क्या? वो अभी बताती हूँ कि रावण मरे न श्री राम के बिना, रावण मरे न श्री राम के बिना, लंका जले न हनुमान के बिना, दुनिया चले न श्री राम के बिना, राम न चले हनुमान के बिना। दोस्तों फिर आगे बताती हूँ आपको, सीता हरण की कहानी सुनो, सीता हरण की कहानी सुनो, बनवारी मोर जवानी सुनो, यानी कि मेरे मुख से सुनो, सीता हरण की कहानी सुनो, बनवारी मोर जवानी सुनो, और सीता मिले न श्री राम के बिना, सीता मिले न श्री राम के बिना, और सीता जी का पता चले न हनुमान के बिना, सीता मिले न श्री राम के बिना, सीता जी का पता चले न हनुमान के बिना, कि दुनिया चले न श्री राम के बिना, राम जी चले न हनुमान के बिना। एक और भजन है दोस्तों, थोड़ा सा सुनाऊंगी, दो चार लाइनें, तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन काहे को करे, तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन
नैया का मतलब दोस्तों नैया से ही नहीं है, ये है कि अपने आप को प्रभु के हवाले कर दो, प्रभु की शरणम में आ जाओ, राम शरणम हो जाओ, शिव शरणम हो जाओ, कृष्ण शरणम हो जाओ, प्रभु की शरण में आ जाओ और अपने दोषों के साथ अपनी अच्छाई बुराई सबके साथ, हे राम हे गोविंद हे शिव, मैंने स्वयं को आपके चरणों में अर्पित कर दिया, मुझे अपनी शरण में ले लो। Oh,
समझ कुछ भी ना आता है, मुझे अपने ही रंग में रंगकर, मुझे अपने ही रंग में रंगकर बढ़ाने मान आए राधे।